بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم السلام عليكم प्यारे दोस्तों में नाफ़े चैनल में आपको खुश आमदीद मेरा नाम मोहम्मद अहसान सज्जाद है और सिलसिले सीरत नबी अलैहि वसल्लम की इस वीडियो में हम कहलानी कबाइल की बाकी मांदा शाखों पर बात करेंगे जिनमें कबीला अनमार हमदान और अज कबाइल शामिल हैं इससे पिछली वीडियो में हमने कालानी कबाइल पर बात शुरू की थी और कुछ कबाइल की तफसील भी पेश की थी ये वीडियो उसका दूसरा हिस्सा है और इससे पिछली वीडियो का लिंक इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मौजूद है अब हम आते हैं अपने आज के मौजू की तरफ दोस्तों तो अज और उसके जेली कबाइल की तफसील पेश करने से पहले मुनासिब है कि कबीला हमदान और अनमार का ज़िक्र कर दिया जाए कबीला हमदान के अक्सर लोगों ने भी दीगर कबाइल की तरह शाम का रुख किया बाद जो लोग बच गए वो बनु मजहिज की तरह यमन में ही मुफ़ीम रहे और हमियर कबाइल के साथ इतहाद कर लिया ये यमन के वो लोग थे जो हज़रतलीतजा रज़ी ताथ पर मुसलमान हुए और गजव तबूक के बाद दीगर कबाइल की तरह इस कबीले से भी एक वफ़्त रसूल सल्ला वसम की खिदमत में हाज़िर हुआ आप सल्ला वम ने इनके लिए एक तहरीर लिखकर जो कुछ इन्होंने मांगा था अता फरमा दिया और इन पर अमीर मुकर्रर फरमाया यमन में रह जाने वालों में से इस कबीले की दो बड़ी और मशहूर शाखें हाशिद और बकील वजूद में आईं हाशिद और बकील दो भाई थे जिनके बाप का नाम जशम था मौ्रखी ने इनका नसब जशन बिन हुब्र बिन नौफ़ बिन हमदान बयान किया है ये दो कबाइल अब यमन के लोगों की अक्सरियत हैं इनमें में ख़ासकर यमन का सबसे बड़ा और मजबूत कबायली ग्रोह है इन दोनों कबाइल का ताल्लुक शियों के जैदी फ़िरके से है और ये सदियों से इस फ़िरके के दो बाज़ू समझे जाते हैं इसके अलावा हाल ही में यमनी हुकूमत के खिलाफ हौसी तहरीक खड़ी करने वाले हौस कबीले का ताल्लुक भी बनो हमदान से है दो सौ क़बीला अनमार के नसब के बारे में मौर्रखीन का इख्तलाफ है बाज़ का कौल है कि ये अदनानी कबाइल में से थे जबकि बाज इसे कहतानियों में से बताते हैं और इनका नसब अनमार बिन आराश बिन अमर बिन गौस बताया जाता है इस कबीले की दो बड़ी शाखें हैं जो बजीला और खुसम पर मुश्तमिल हैं ये कबाइल असीर के इलाक़े में बनुदौस और दीगर कबाइल के साथ रहते थे आज भी यहाँ इनकी अक्सर आबादियाँ मौजूद हैं ये लोग भी अक्सर अरब कबाइल की तरह बुत परस्त थे इनका बड़ा बुत तबाला के मकाम पर नसब था जिसका नाम जुलखलसा था इसे यमन का काबा भी कहा जाता था जबकि इसके मुकाबले में बैतुल्ला शरीफ को शाम का काबा कहते थे इस बुत कदे को मिनहदम करने के लिए दस हिजरी में रसूल अल्लाह वसलम ने बजीला कबीले के सहाबी हज़रत जरी़र बिन आब्दुल्ला बजरी रजी अल्लाह तैन को रवाना फ़रमाया था जरीर बिन आब्दुल्लाजरी रजी अल्लाह तन अपनी कौम के सरदार थे और इन्हें खूबसूरती की वजह से इस उम्मत का यूसुफ़ भी कहा जाता था दोस्तों अब हम बनो अज़ कबीले की बात करेंगे जो अरब के बड़े कबाइल में से एक है इन्होंने अपने सरदार इमरान बिन अमर मुजैक़िया के मशवरे पर तरके वतन किया पहले तो ये यमन ही में एक जगह से दूसरी जगह मुंतकिल होते रहे और हालात का पता लगाने के लिए आगे आगे हरावल दस्तों को भेजते रहे लेकिन आखिरकार शुमाल का रुख किया और फिर मुख्तलफ़ शाखें घूमते घुमाते मुख्तफ जगह दायमी तौर पर सकूनत पजीर हो गए बाज़ मौरकिन इलाकों के अतबार से इन्हें चार ग्रोहों में तकसीम करते हैं अजद शनोआ अजद सराह अज ओमान और अजद गसान बहर नसब के अतबार से ये दो बड़ी और मशहूर शाखों में तकसीम हैं जो बनु माजिन और बनु नसर पर मुश्तमिल हैं इनमें से हर एक से मजीद बड़ी बड़ी शाखें वजूद में आईं बनु नसर उर्फ़ आम में नसर या यासद शनो कहलाते हैं और इस कबीले ने तिहाा में बुदोबाश अख्तियार की इसकी मशहूर शाखें गामिद और जहरान हैं गामिद को अरब कबाइल में सबसे कदीम कबीला माना जाता है जहरान और गामिद का तारीखी मकाम सऊदी अरब का शहर अलबाहा और उसके मजाफात हैं आज भी इन कबाइल की मरकज़ी आबादी यहीं मुकीम है इसके अलावा मुल्क ओमान पर हुकूमत करने वाले ख़ानदान आल सईद का ताल्लुक़ भी कबीला जहरान से है इसी कबीले की एक शाख दोस्त भी है जो कबीला अनमार के साथ रिहायश पजीर थे दौस की मशहूर शख्सियात में इस कबीले के सरदार और साहबी रसूल हजरत तुफ़ैल बिन अमर दोसी रजी अल्लाह तन हैं और इन्हीं की दावत पर इनके कबीले के एक और सहबी हज़रत अबू हुरर रजील्ल्ल् तन इस्लाम लाए जो हदीस के सबसे बड़े रावी सुल्तान हदीस और अहाबा के सुरखैल कहलाते हैं अज की दूसरी बड़ी शाख बनुमाजन में अमर बिन आमिर उर्फ मुजिया की नस्ल से काफ़ी कबाइल वजूद में आए अमर मुजैकिया के चार फर्जंद थे सालबा बिन आमर हारसा बिन आमर इमरान बिन आमर और जफना बिन आमर इन चारों से अलग अलग कबाइल वजूद में आए इनमें सालबा बिन अमर ने पहले हिजाज का रुख किया और सालबिया और जीकार के दरम्या अकामत इख्तियार और जब इसकी औलाद बड़ी हो गई और ख़ानदान मजबूत हो गया तो मदीना की तरफ कूच किया और इसी को अपना वतन बना लिया इसी सालबा की नस्ल से औस और खजरज हैं जो सालबा के साहबजादे हारसा के बेटे हैं इन्हीं ओस और खजरत से बाद में अंसारे मदीना के दो बड़े कबीले वजूद में आए दोस्तों हारसा बिन आमर की नस्ल से खुजा बनु असलम और दीगर कबाइल हैं खुजा और उसकी औलाद पहले सरजमीन हिजाज में गर्दिश करते हुए मक् के शुमाल मगरब में वाक़ मर्र जहरान में खैमजन हुए फिर हरम पर धावा बोल दिया और बनु जुरम को वहाँ से निकाल कर ख़ुद मक् में बूदोबाश इख्तियार कर ली बाद में क्रैश ने इनसे इकतदार छीन कर मक् से बेदखल कर दिया मक् से निकल कर यह कबीला जिदा के करीब आबाद हो गया जहूर इस्लाम के बाद सुलहुदैबिया की रूह से ये लोग मुसलमानों के हलीफ बने दो साल बाद सन आठ हिजरी में बनु बकर और क्रैश ने माहा तोड़ते हुए इन पर हमला कर दिया तो इनका एक वफ़्त मदीना मनवरा दरबार रसालत में हाजिर होकर तालब इमदाद हुआ की बिना पर नबी करीम वसल्लम इनकी मदद करने के पाबंद थे इसलिए आपने दस हज़ार सहबा के लश्कर के साथ मक्का पर चढ़ाई कर दी जिसके नतीजे में मक्का फतह हो गया इस तरह ये कबीला फ़तेह मक्का का सबब बना दोस्तों खुजा की एक शाख बनू मुस्तलिक भी है जिसके सरदार की बेटी हज़रत जवेरिया बिन तिहारिस ताला अन्हा से रसूल सल्ला वम ने गजब बनी मुस्तलिक के बाद निकाह किया था अमर मुजायकिया के तीसरे इमरान बिन अमर और उसकी औलाद नेमान की सरजमीन में सकूनत इख्तियार की और इसी नस्बत से इस्लाम के जहूर के बाद ये लोग अज़ ओमान कहलाए जबकि जफना बिन अमर ने मुल्क शाम का रुख किया और अपनी औलाद समेत वहीं मुतवतन हो गया शाम जाकर इन्होंने ईसाई मज़ब इख्तियार कर लिया और एक अरब सल्तनत की बुनियाद रखी जो गस्सासना या आल गस्सान के नाम से मशहूर हुई इन्हें अले गसान इसलिए कहा जाता है कि इन लोगों ने शाम मुंतकिल होने से पहले हिजाज में गस्सान नामी एक चश्मे पर कुछ अरसा क़्याम किया था लखमियों के मुकाबले में गस्सानियों ने रूमियों के साथ इतहाद किया और फारस और रूम की जंगों में अल गस्सान रूमियों के इतिहादी होते जबकि बनम फ़ारसीों के साथ शामिल होते दो इन गस्सानियों में एक गस्सानी शुरहील बिन अमर भी था जो शाम के इलाके बसरा का गवर्नर था इस बदबक ने रसूल सल्ला वसलम के सफ़ीर को कत्ल किया था जिसकी बिना पर आप सल्ला वसलम ने इन कबाइल की सरकूबी के लिए तीन हज़ार सहाबा का लश्कर रवाना फरमाया जो मोता के मकाम पर अरब ईसाइयों और रूमियों से नबर्त आज़मा हुआ इसी तरह इन गस्सानियों ने जंग यरमूक में भी रूमियों का साथ दिया और मुसलमानों से ज़बरदस्त शिकस्त खाई उस वक्त इनका बादशाह जबला बिन अहम था जो शाम की फतूहत के बाद मुसलमान हो गया मगर दो साल बाद ही मर्तद होकर रूमियों के पास को सनतनिया चला गया और वहीं मरा अगरचे इसके बाद शाम की गस्सानी सल्तनत ख़त्म हो गई मगर फिर भी इनमें से बाज ने मुख्तलफ अदवार और इलाक़ों में हुकूमतें और गसानी तख्त ताज को जारी और बरकरार रखा और दिलचस्प और मज़े की बात यह है कि आज की दुनिया में भी शहजादा ग़ारियुस बिन नोमान बिन मंज़िर नाम का एक शख्स है जो अपने आप को ईसाई गस्सानी सल्तनत के तख्त ताज का वारिस कहता है और इसने बायदा ब्राज़ील और अमरीका की अदालतों से कानूनी तौर पर अपने गस्सानी तख़्त के हक़ पर तोसीक भी करवाई हुई है तो दोस्तों ये कालानियों के चंद मशहूर कबाइल थे जिनकी तफसील आपने मुलायजा फरमाई इसके साथ ही मैं आज की वीडियो का अख्ताम करता हूँ इससे अगली वीडियो में इन शह हम अदनानी कबाइल की तफसील शुरू करेंगे जिसके कबीले कुश में रसूल अल्लाह सल्हुसम की बेहसत हुई थी उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको इसमें किसी किस्म की कोई कमी महसूस हुई या आप इस बारे में कोई बेहतरी की राय देना चाहते हो तो कमेंट में ज़रूर इससे आगाह कीजिएगा मैं आपका मशकूर रहूँगा दोस्तों इस वीडियो को दूसरों तक पहुँचाने के लिए शेयर ज़रूर कीजिएगा और जिन लोगों ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो मजीद वीडियो से बाखबर रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें इसके साथ ही मैं आपसे इजाज़त चाहता हूँ असल वरहत वर्का